दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में बहुत ही मजा आएगा वीडियो देखने में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलो भाई। भाभी नमस्ते। नमस्ते। हट साला, नमस्ते सलाम बाद में करना, पहले काट दो भाभी को। ये लीजिए भाभी जी कार्ड। रुको जरा। अबे साले भाई खांसी का जलवा कुछ अलग ही है यार। साले खांसी से भाभी परेशान। रुको तुम लोग को बताते हैं। साला चुपचाप यहाँ से निकल लो, उन्हें बहुत भयंकर पिटाई होने वाली है। और अभी तो रुको, साला कौन हमारे बीवी को परेशान किया है रे? टोपी वाला। साला तुम करो, यही हम जा रहे हैं।